दी कणक है असा आज जो बिस्मिल्लाह पढ़ी करो अल्लाह तो कपड़ाल कटाई शुरू है अच्छा अल्लाह से सब तो अल्लाह वारस है अल्लाह खैर करे खैर ना लावन सी हां से अल्लाह बरकत लावे नहीं मौसम दी वजह कने मेरे ख्याल है जल्दी आ गन कुछ कने इवें ना अच्छा मैं क्योंकि 20 अक्टूबर सही है। ये सारा इलाका बेट दा इलाका है। बेट दरिया दे किनारे को आदन जिथा थोड़ा जा ज़मीन होंदी है वो जगह बेट आदन कच्चे दा इलाका है सारा है। इत्था ये ज़मींदार सरदार नवाज़ खान हमदानी इन्हें दा रकबा है गंदो महीने दी कटींदी पी है मशीन दे नाल वाला गही सी उहदे बाद पीछे खैर दाने आवे सन लेकिन ई दफ़ा गर्मी दी शिद्दत इच अचानक इजाफे दी वजह कने फसलां बहुत जल्दी आ गन और दाना भी ज़्यादातर इलाके दा पतला है।